दूंगा, रूम नंबर बता दे। और भाई मिल गया। अरे यार चचा, मैं नंगा था, आलिम हाकिम मेरे सामने से निकला। भाभी और आलिम हाकिम हमारे बाजू में उनका रूम है। बढ़िया ना। यार रूम नंबर बताओ ना क्या है। अरे हमें नहीं पता ना, हम तो कुछ भी नहीं पता है।